नाम से पे दाड़ा हाँ तिहिना दिन रे ओका दो 30 जून दिन रे हाँ तिहिना प्रैक्टिस ओका चला हाँ चेदा से सानाम बन बड़ा गया फुटबॉल प्लेयर उनका प्रैक्टिस हुई लेक कना ओका दो सारा सीजन रे दा जपू रियार रबांग सितुंग सानाम रे माने प्रैक्टिस जरूर गया और तीन दो अभी हार्ड प्रैक्टिस में चेदा से दाग हो दाग और दाग मजा हो बुझे भुगनाडी बंसा प्रोग्राम में अब जोरसोर बो प्रैक्टिस अलमारी ग्राउंड गपा दो टूर्नामेंट में कड़ा को मेता थोड़ा सा बाहर को चलाना तो वार्म अप हार्ड प्रैक्टिस तीना प्रैक्टिस रे नोडे हपन बाबू बन जाम करिया ओका दो स्पोर्टिंग क्लब जमशेदपुर खोने खेले कना हा तो तीना दिन रे हुल जोहार जोहार जतो कोगी और नोगी मेना तीना हुल जोहार कना और जतो जहाँ रे बुन तहन मा जहाँ रे प्रोग्राम हुई कना बुन चला और बुन साले दो तो हुल जोहार सनाम नेल को सनाम को सगुन आताम दाराम और तीन दो हुई कना 30 जून 2025 और तीन दो अब हर हपन लगी अडी मरांग इम्पोर्टेंट दिन कना चेदा से हुल दिवस कना और तीन हुल दिवस रे हो भोगनाडी बन चलाव दाया तबना और तीन सेटर कान तबना जमशेदपुर रे तो जमशेदपुर रे हुल दिवस मना हुआ तो तीन प्रैक्टिस रे बुन अकय को खिलाड़ी को सेटर कान तबना प्रैक्टिस लगी अलमारी ग्राउंड रे तो चलो बुन सो गाइस तीन प्रैक्टिस रे दो मेना गिना बना पे दे रामूचरण हुईना कोल्हान टाइगर कना तबना और नोडे गोपी मेनाया शिबू हो मेना गया जबकि धामू हो मेनाया मंडी हो मेनाया और पटवारी नाइकी लाइसेंस हो मेनाया और शुक्लाल हो मेनाया तो तीन प्रैक्टिस दो तीन हड़गे और 17 हुई प्रैक्टिस लगी और जहाँ तक तीन पे नेले को नुकु संगे नपाम हुई कना मेनखान बेस धराते लाइसेंस नपाम बांग हुई कना ताइनम धराते हेज कना मिटेन मैच के गाती कना और ओना रहोय गोल का तबना और मंडिया कैप्टेनी रे अडी मौज बारिया मैच में जीते हुई कना और मिटेन मैच उनकान मैच सारे कना ओका दो हा सनाम होर नेल लगती रस्कन बुझावा तीन सेटर कते नोडे लाइसेंस पहिल धम सेटर कना और नोडे लहार हेज कान तबना अदो उनिया बुगी जुदा बुन कुलिया बाकी खिलाड़ी बुन नेल चू का बुन गया तो लाइसेंस मा प्रैक्टिस मैदान रे तीन सेटर कना इन तरफ से अपन भूल जा जुदी गपा बानो ऑडियंस को नियर कना और जतो अबु तीन 30 जून कना और 30 जून रे हा ओका जगह रे ताहे ले कना ओडे बनु लिया मेनकान प्रैक्टिस मैदान रे मेना लिया अदो अडी गर्वले बुझे कना तीन घंटे आबू सेरन कोड़ा माने मी दम नोते रे मेना लिया हा तो अडी नपाय कथा कना और प्रैक्टिस रे तीन दो हाँ चीज का प्रैक्टिस हुआ ना हो नेल तबुन पे तो ठीक है अच्छा सनाम के नाकी ना तीन दो अडी इंपोर्टेंट दिन कान तबुना हुल जोहार जी मेन सना मिया नेलिया को लगी ये भारत शरीफ है प्रैक्टिस है किनारे में चला आले हम उतर ले मना आले अच्छा थोड़ा आले बजट तो हम चला देशो तो हजू गया से दाड़े किनारे भुगना रे अच्छा अडी नपाय पटवारी हुल जोहार दिसम बुया को लगी मी बार कथा दोय तबुन में दिसम बुया को लगी निये गिन राजा जेमन बोले अगला मैच ले जाता नवा सही कथा कना अडी नपाय गे को बुझे हम दाड़ा तीन इम्पोर्टेंट मैच सारे कना अच्छा मंडी कैप्टन कान तबुना और बारिया मैच अडी नपाय बारिया मैच रे मिटे मैच रे था
लाइसेंस kan tabunai acha thik gaya una anu उपस्थिति रे नुई कैप्टनशिप निभाए kan thena ado फिलहाल एनो उप कप्तान kan tabuna ado नवा हुल दिवस के शुभ अवसर रे आम से कोन एकदम हेरम मचा कथा आंजम सना बना ठीक है पता मुझे ठीक है जो मुझे ठीक हुई रोने बहुत जो मुझे आराम तो हम जो आ रहे हैं जत्तो होगी जोहार सनाम गे हंग हां सनाम जी भगवान रे पूरा मागे दुख पे की करा मेला अच्छा अबू दो ओना दो बाबू ले दड़ा ची इयते हुई कना मनखान जो भी हो मौज ते हुई लेक कना और गोपी फुल जोहार आज का प्रैक्टिस में आज का प्रैक्टिस तो होगा बहुत हार्ड होगा ना आज नहीं हुआ और आपेरन सनाम रन फेवरेट खिलाड़ी नोडा सेबू हुल जोहार सेबू बोल जोहार दिसम बया को लगी कथा तबन में मिगार और माने तीन अडी शुभ दिन कना और शुभ दिन रिबन सेटर कना ओना लगी ते मिबार कथा मौज ते मना दबन पे आले होले मनाव नते 30 जून पूरा जतो हर बन मनावा और जे तीन ले प्रैक्टिस गपा लगे जेमन गपा मैच ले उंडुक गोल तगे आर1 सर्विस को मेना अडी तबिस ना बा मौज टीम मना ठीक है प्रैक्टिस तबन में और सुकलाल संगे बोई नेपाम जुगा बना सुकलाल मा कथा दोय तबन में नो हुल दिवस रे मी बार कथा हजू जके हो समय बालांग ᱧᱟᱢ लेदा नुया मेन दो कना अच्छा ठीक है मैदान रे जो होबे देखा जाबे ठीक है खड़ा तड़े हुई धानवास की हाँ उनका की थर मुर्मू गोगे ओए ते पुन दिगे हिरिंग कर के दा मा हुल जोहार और हुल जोहार प्रैक्टिस आले से तो हुल माले में ना हो हुल मा माने सेता रे दो माने हुल जोहार गी और हुल महा दो दिन कना अबुआ तो ओना कथा गी आले से तो उनका धरा गे आदो नुई दो कोलान टाइगर कान तबनाय और पहला मैच रे नुया ओका खेल थाय कान दिया अडे को खुशी दा सनम नुई कान गया धानो मुर्मू उना कोन मौज मैदान में ना तो नुई की हां अबू संथाल परगना दिसम बुन इदी हां तो चिलका बुझे थोड़ा उनते ना 15 अगस्त रे 15 अगस्त ले दिन से तो चलो तीन प्रैक्टिस रे नोडे हपन बाबू बन नाम करिया ओका दो स्पोर्टिंग क्लब जमशेदपुर खोने खेले कना हा तो तीन दिन रे हुल जोहार जोहार जतो कोगे और नोगी मेना तीन हुल जोहार कना और जतो जहां रे बुन तहन मा जहां रे प्रोग्राम हुई कना बुन चला और बुन साले दो मा हुल महा दिन रे और आले दो ने तो बनु कालिया थोड़ा बाहर से रे मेना कालिया और आले प्रैक्टिस खातिर तगिले है कना अब ठीक है नेतो ले प्रैक्टिस और दादा चैनल जहां को पे नेले कान जहां को और सब्सक्राइब टाइप पे लाइक टाइप पे नेगे ओय ओनवा कथा कान गया हा मेनखान अबरन बोया हा नुया हो चैनल का मेना हा ओड़ा तई सेलेना उन खन गया नुया तो नेलइन शुरू का दिया और अडी मौज ब्लॉग बनावे कना हा चेदा से प्लेयर हो कना और आज संगे ची को माने अपकमिंग मैच ना को हो डलावे कना और प्रैक्टिस चिल का खास करते जूनियर खिलाड़ी को लगी हा माने अडी मौज वीडियो डलावे कान तबना हा तो नुई हो हपन बाबू सोरेन चैनल होय होय ओना गे हा तो सपोर्ट ना जरूरत ना अच्छा ठीक है आपया सपोर्ट ते बले लहा दड़ी गया ओनमा कान गे और ठीक है अच्छा आइमा लेट कनाले आ थोड़ा से प्रैक्टिस में ठीक है आर बन कथा है तो ठीक हेलो सनाम ये को सनाम को सगुन तांदराम और जहाँ तक तीन प्रैक्टिस ओका दो 30 जून सेता बेड़ा ओना प्रैक्टिस नोडे ओका दो अलमारी ग्राउंड रे का प्रैक्टिस हुई कना नोते दो हुई कना 40 प्लस रेन खिलाड़ी को लगी और इन मी घड़े को गाती गिदिया अभी मौज बुझे केदा और जहाँ तक अबुरेन खिलाड़ी माने अबुरेन खिलाड़ी हाँ हाना को प्रैक्टिस था माने बोले तो हंसदा स्टार टीम रेन खिलाड़ी हाँ हाना पास्टा मेना को उनते बन चला हाँ
सो गाइस नोडे हाँ बन नेले को 40+ रन खिलाड़ी को प्रैक्टिस करना और नया टेक्नोलॉजी बको मिता अड़ी हारों ते बेड़ी तैयार कर दबना हाँ रतन दा बेस की बुझा करना एकदम एंजॉय हियो करा राम दा मां हुल जोहार हुल जोहार एंजॉय हुल जोहार हुल आदिवासी है समझ गया हम आदिवासी हुल जोहार बोलना हां चलिए क्षेत्र बन दाड़े को दा हो दा प्रैक्टिस चला कना तीन हाँ 30 जून पड़ा कना हाँ अदो साराम को हुल जोहार और मिदम दोहराते प्रैक्टिस चला कना और तीन ची लेकिन कैमरा कान तबना पासे हुदिस नामे कान गया नो छातार लतार तो बनुन तबना मिटेन कार्टून मेना कार्टून लतार रे मोबाइल दोहो का और ओंडे खन की वीडियो शूट हुई कना तीन अड़ी माने इंटरेस्टिंग प्रैक्टिस कना तीन दो और जहाँ लगा नोडे बन नेल दाड़े को कना हांसदा स्टार प्लेयर कना को अड़ी हारों ते वीडियो तैयार कना और जावेद अखिल सर कना नुई दो पे दाड़े कना अखिल सर लय को कना अभी हार्ड प्रैक्टिस चला करना तीन दो चेदा से दा हो दा प्रैक्टिस चला करना कि गोलकीपर को तैयार किया जा रहा है पानी में भी किस तरह से मैच को जीता जाए। और इधर भी चल रहा है, इधर भी चल रहा है। आज बहुत हार्ड प्रैक्टिस है क्योंकि बरसात का सीज़न है, बरसात में ही कड़ा प्रैक्टिस होना ज़रूरी है। दोनों कोच मौजूद है यहाँ। और अखिल सर नोड़े लय को कना और नई दो हपन बाबू
पूरा हार्ड प्रैक्टिस है आज। मंडी सर, कैसा लगा आज का प्रैक्टिस और मेरा मेहनत से क्या कहना चाहेंगे? हार्ड है आपका भी। और आर मिद बोया संगे बई नेपाम चुका बना नोडे दादा जोहार गे आमा उपरुम दा बांग हुई कना इndo बकला सरी गंदा बंगाल स्पोर्टिंग क्लब जमशेदपुर को हां अच्छा हपन बाबू तक नुकिन मेना किना प्रीमियर डिवीजन खन अदा प्रैक्टिस संगे तेगे हां प्रैक्टिस संगे तेगे अले प्रैक्टिस दो ठीक तो बांग गया और ये क्लासिकल किलर में प्रैक्टिस ओका जगह कम लड़का बकुड़ा बाकुड़ा को अच्छा बंगाल अड़े नपाय अच्छा शर्मा दा ओड़ा दे अच्छा अच्छा शुक्लाल नोडे प्लेयर के साथ साथ मिटन ये हो कान तबुना चिरकुम ता को फिजियो हो कान तबुना फिजियो ना हो कमी कान तबुना क्यों जार के खेल का बुझा ना दार की जस्ती मजा हार्ड प्रैक्टिस ज़्यादा सुबह से बारिश हो रहा है, फिर भी हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। बहुत मज़ा भी आ रहा है प्रैक्टिस करके। सब लड़का लोग आया हुआ है, हमारे यहाँ पे प्रेसिडेंट साहब आ रहे हैं। अच्छा
उनसे भी बात करेंगे। उनसे भी बात करेंगे थोड़ा। अभी प्रैक्टिस हो गया, फोन प्रैक्टिस। अभी जो है हम लोग थोड़ा मैच खेलेंगे पोजीशन टाइप का। ठीक है, आजा पटवारी, चलो उस साइड। मादा जोहार के गाती गाती हुई ना अब तेन मा भुगनाडी रे सिधु कन बंसा जगह तेन मा विशेष प्रोग्राम मेना अदो तेन अब मा अभी जोरसोर बो प्रैक्टिस या तेन अलमारे ग्राउंड रे अदो गपा दो टूर्नामेंट ना मेना अदो ओना के कोड़ा को मेता को थोड़ा सा बाहर को चलावल ना अदो वार्म अप होगा अदो गपा तो टूर्नामेंट ना मेना और बंसा दूसरा ओकाटा मैदान ओकाटा मैदान अलमारे ग्राउंड के नवा ग्राउंड और तीन में हुल दिवस करना से अब तो ओकार बन मनावा ओना के तो मेना अब राजनगर को चला करना तेन दो अच्छा मना कुंडी अतु माने अले राजनगर मेना अतु बगल रे कुंडी अतु तेन रे हुल दिवस को पूरा को मनाओ अदो तेन दो पूरा दा जापुर को बन चला गया हुल दिवस मनाओ। अच्छा ठीक है अड़ी नपाय। सो गाइस आंजम के तबुन पे अबरन प्रेसिडेंट रतन दार के लेका हुल दिवस मना हुई गया उनकान कथा तो बांग कना मेनते जमशेदपुर है कथे माने हुल दिवस बांग मना हुई गया हाँ। और तीन प्रैक्टिस अड़ी हार्ड की थाहे कना सीधा से अड़ी रंगा नोते दाए कना जमशेदपुर से दो तीन वीडियो तैयारे कना और नॉय पे नेल कन लहा से ओका दो हाँ कार्टून लेका मिटे मेना हाँ अदो ओना कार्टून ते थोड़ा गान दाना हो कना कभी कभी तो ओना लगी दो हाँ मैनेज तबुन पे सनाम गी तीन अड़ी हार्ड प्रैक्टिस हुई कना चेदा से गपा मैच हांसदा स्टार वर्सेस R1 सर्विस नोआ मैदान रे अलमारी ग्राउंड रे हुआ अड़ी हार्ड प्रैक्टिस हुआ तो ओना लगी यहाँ प्रैक्टिस हुई कना चेदा से नोआ मैच जुदी बुन जीत करना तो अगला मैच दो हाँ जीत कर गया बुन हाँ। कैमरामैन की बतरा के दिया ओए रतन दा अगू का छतार दो हाँ और अड़ी हारन ते वीडियो तैयारे कान थेना नोआ लतार रे नोन का कते माने लतार नोआ लतार रे मोबाइल दो कते हाँ कैमरा हुई कान थेना तो चलो आपे हाँ पासे मजा पे बुझावे कना वीडियो नेल कते चेदा से इना हार्ड प्रैक्टिस हुई कना और माने सनाम खिलाड़ी को प्रैक्टिस कना उनकान कथा तो बांग कना मते हांसदा स्टार टीम रन को प्रैक्टिस कना उनकान कथा तो बांग कना सनाम टीम को प्रैक्टिस कना तो नोआ दन तो बन दो का छतार है ना छतरी लतार बन ताहेना।